माउस एक चीज ट्रैप के पास आता है, थोड़ा कंफ्यूज लगता है। लुक्स टेस्टी बट डेफिनेटली अ ट्रैप। फिर वो अपना मिनी गैजेट पैक खोलता है, एक टॉय कार निकालता है, उस पे एक फेक माउस चिपकाता है और बोलता है, लेट द ड्रामा बिगिन। रिमोट से कार चीज की तरफ भेजता है। कॉर्नर में बिल्ली छुपी होती है, पूरी एक्साइटमेंट में। जैसे ही कार चीज उठाता है, कैट फुल जंप मार के अटैक करती है और खुद ट्रैप में अटक जाती है। माउस स्टाइल में सनग्लासेस पहनता है, चीज उठाता है और कहता है, ट्रैप वॉज योर्स, चीज इज माइन। गेम ओवर, कैट।